हेलो गाइस, वेलकम टू लरिसा रियल टेक। मैं हूं निर्देश मान और आज मैं आपके लिए M3M अंटालिया हिल्स की डिटेल्ड लेटेस्ट कंस्ट्रक्शन अपडेट लेकर आया हूं। ये कंस्ट्रक्शन अपडेट लाने के काफी सारे रीजंस थे, क्योंकि आप सब अच्छे से जानते हैं M3M ग्रुप के खिलाफ काफी सारी चीजें ऑलरेडी चल रही है मार्केट में। कोई किचन का कॉकरोच बता रहा है, कोई कुछ और कहानी सुना रहा है। तो अगर हम होम बायर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं, क्योंकि सब लोग अपनी कहानी सिद्ध करने में लगे हुए हैं, अगर हम होम बायर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं तो उनका उनका फ्लैट टाइम पर मिलना चाहिए, उनका अपार्टमेंट टाइम पर मिलना चाहिए। इसके अलावा उनको कोई मतलब नहीं है कि कौन क्या कर रहा है, कौन कहाँ जा रहा है, क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है उसके साथ। इसीलिए हम ग्राउंड लेवल पर चलकर देखते हैं कि M3M अंटालिया हिल्स का काम चल रहा है कि नहीं चल रहा है। और साथ ही में आपको M3M अंटालिया का मैं सैंपल फ्लैट भी दिखाऊंगा, जिसके लिए काफी सारे लोग काफी सारे टाइम से वेट कर रहे थे। तो आप मुझे बताना कि कंस्ट्रक्शन कैसी चल रही है, किस स्पीड में चल रही है और सैंपल फ्लैट का एलिवेशन आपको कैसा लगा। सो वॉच दिस वीडियो टिल द एंड। और अगर आपने अभी तक व्हाट्सएप कम्युनिटी ज्वाइन नहीं की है तो उसको फटाफट ज्वाइन कर लो जाकर, क्योंकि वहां पर मैं फ्रीक्वेंटली अपडेट डालता रहता हूं, क्योंकि हर एक अपडेट का वीडियो बनाने का टाइम नहीं हो पाता। इसीलिए वो जो अपडेट है वो हम फ्रीक्वेंटली उसके अंदर डालते रहते हैं। तो उसका लिंक जो है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में डाल दिया है, वहां पर जाकर आप जो है आराम से ज्वाइन कर सकते हैं। अगर कुछ भी समझ नहीं आए, किसी अदर प्रोजेक्ट की कंस्ट्रक्शन अपडेट चाहते हो तो उसके लिए कमेंट करना है। और अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना, और साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको M3M अंटालिया हिल्स की ब्रीफ बता देता हूं। ये प्रोजेक्ट M3M ग्रुप ने लॉन्च किया था और सेक्टर 79B के अंदर ये लॉन्च किया गया था। इसमें आपको 2.5 BHK एंड 3.5 BHK के अल्ट्रा लग्जरी लो राइज फ्लोर्स मिल जाते हैं। और इसके अंदर आपको 1193 स्क्वायर फीट से साइज स्टार्ट हो जाता है फ्लोर्स का। और अगर हम स्टार्टिंग प्राइस की बात करते हैं तो यहाँ पर 1.10 CR से स्टार्ट हो जाती हैं। इन लो राइज फ्लोर्स को जनवरी एंड 2023 में लॉन्च किया गया था, यानी कि आज से 5-6 महीने पहले ये प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया था। और इस प्रोजेक्ट को डिफरेंट पार्ट में लॉन्च किया गया था, उन पार्ट्स का अलग अलग नाम भी दिया गया था। सबसे पहले पार्ट का नाम था पाइन, और ये जो है ये स्टार्टिंग में ही लॉन्च किया गया था। सेकंड पार्ट इज पाम एंड थर्ड पार्ट इज मेपल एंड फोर्थ पार्ट इज इबोनी। इसके अलावा यहाँ पर फ्यूचर डेवलपमेंट भी रहेगी। ये प्रोजेक्ट रेरा अप्रूव्ड प्रोजेक्ट है और इस प्रोजेक्ट का टोटल एरिया 53 एकड़ के अप्रोक्स है। एंड एज आई ऑलरेडी टोल्ड यू, इस प्रोजेक्ट को जैन 2023 के अंदर लॉन्च किया गया था विद अल्ट्रा लग्जरी एमिनिटीज। अगर हम प्रोजेक्ट के अंदर अवेलेबिलिटी की बात करें तो वहां पर आपको यूनिट्स मिल जाती हैं। अदर डिटेल्स के लिए और प्राइस एंड पेमेंट प्लान के लिए, उसके लिए मैं नीचे आपको नंबर दे रहा हूं, वहां पर जाकर आप कंप्लीट डिटेल्स ले सकते हैं। चलिए अब हम आपको M3M अंटालिया हिल्स की लेटेस्ट कंस्ट्रक्शन अपडेट दिखाता हूं, और साथ ही में सैंपल फ्लैट भी दिखाता हूं कि कितनी क्या कंस्ट्रक्शन हो गई है और सैंपल फ्लैट आपको कैसा नजर आता है।
सो गाइज, उम्मीद करता हूं कि आपको M3M अंटालिया हिल्स की कंस्ट्रक्शन अपडेट समझ आई होगी और साथ ही आपने सैंपल फ्लैट भी देख लिया होगा। तो अब आप मुझे बताइए, आपको क्या लगता है कंस्ट्रक्शन किस स्पीड में चल रही है और सैंपल फ्लैट का एलिवेशन कैसा है। आपकी जो हमेशा से शिकायत रहती है वो भी मैंने इस बार दूर करने की कोशिश की है। तो आप मुझे बताना कि कैसा था ये ट्राई। और अगर आपने अभी तक व्हाट्सएप कम्युनिटी ज्वाइन नहीं किया तो उसको फटाफट जाकर ज्वाइन कर लीजिए। अब आपको प्रॉपर पता चल गया होगा कि कहां-कहां पर क्या काम हुआ है, क्या बन चुका है, अभी वर्कर काम कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं। सारे डाउट मेरे हिसाब से आपके क्लियर हो गए होंगे। अगर अभी भी कोई डाउट है, कोई क्वेरी है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं या फिर आप हमें कॉल करना चाहे तो कॉल भी कर सकते हैं। इसके अलावा भी अगर आपको गुड़गांव की किसी भी प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग कुछ भी सजेशन चाहिए या फिर आप उस प्रॉपर्टी की साइट विजिट करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आपको सिंपली हमारे नंबर 8750868686 पर कॉल या व्हाट्सएप करके पता करना है। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करो और अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाना और साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाओ, जिससे आपको अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहेंगी और आप गुड़गांव के रियल एस्टेट मार्केट से अपडेटेड रहेंगे। आज की वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ या फिर किसी नए प्रोजेक्ट के साथ या फिर किसी प्रोजेक्ट की कंस्ट्रक्शन अपडेट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।